हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। सुबह सुबह ठंडी हवा के साथ आपको मेरे ब्लॉग में स्वागत है। नहा धो के चाय बिठाई हुई हूँ और यहाँ पे कपड़े डाले हुए हैं। मैं अभी छत पे कपड़े लेके गई तो देखी जो पौधा लाए थे छोटा छोटा नर्सरी से, वो उसमें फूल खिल गए हैं, जिसे देख के मैं हो गई बहुत खुश, क्योंकि इतना सुंदर से फूल ये थे। आयल का क्ले हुआ था ख़राब। आ जा रहा है मच्छी, कर रही हूँ मच्छी फ्राई। और यहाँ पर बिठाई है काढ़ा और मुझे लग गया सर्दी, इसलिए होम रेमेडी में काढ़ा पीना है। पहले मेरी बारी। ओ, टेस्ट बहुत गंदा है। बीच में आ गया आहिल का पार्सल, इसके बारे में मैं नेक्स्ट ब्लॉग में बताऊंगी। लंच में बनाई सोयाबीन करी और सोयाबीन कोफ्ते, ये फिश ड्राई और चावल, बैंगन का भाजा। सो के उठ के आहिल का एग्ज़ाम के लिए चाहिए, इसलिए खेल रहा है। और रात को देखिए आहिल का तबीयत ख़राब है तो वो सो गया है और मैं मस्ती करते थे हम दोनों। आज मस्ती नहीं, आज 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 के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय, गुड नाइट।